आज मु आपण मानक सहित गोटे लंच बॉक्स रेसिपी शेयर करी जोटा कि हूँ एग पुलाव। बहुत थर तो लंच थाली रेसिपी शेयर करिछि किंतु दुईटा जाक अलग जिनस कहीं लंच थाली आप बनईकि गरमा गरम परसी पारे। आपण पाखे टाइम भी बहुत थाए किंतु लंच बॉक्स रे एमती किसी रहिबा दरकार जोटा कि ठंडा हेले भी खाइबाकू भल लगुथिबो आ कम समय रे भी बनूथिबो। सेमती गोटे लंच बॉक्स रेसिपी आज आपण मन सहित शेयर करुछि। जदि पसंद आसीबो ताहले कमेंट रे एस बोली लिखिदेबे तो मु ए टॉपिक रे आउ इजी रेसिपीज बनईकि शेयर करदेबी। तो सेथिपई मु अंडा को प्रथमे पियाज और आलू काटी नहीं जाइतली, अदा रसुण बाटी तो नहीं जाइतली जेमती स्टार्टिंग रे देखैली कि गरम मसला जहाँ भी दरकार नहीं जाइतली। तापरे एठी मु अंडा को प्रथमे प्रेशर कुकर रे गोटे हुइसिल दे देली। जेमती कले कोन हबो ना अंडाटा कम समय रे पूरा भल से सिझी जिवो। आ सेथरे टिके लूण भी दे देइथिली। देखंतु चोपा केते माने आराम से बाहरी जाउची। तापरे मु चाउल जहाँ जेतिकी बनैबी मु 300 ग्राम रो चाउल नैची 4टी अंडा पई, तो 2 जनक पई सफिशिएंट सेही हिसाब रे आपण क्वांटिटी एपट सपोर्ट करिवे। तो मु चाउल भी बहुत माने बतुरै की रखी देली। तापरे एपटे हमर प्रिपरेशन हैला समय रे चाउलटा भी हमर बतुरी जीवो भल से। आ बतुरी गले भात गडा टिके भल से बने। जेहेतु आमे प्रेशर कुकर रे बनउचंती तो न बतुरैले भी चलिबो, एटा ऑप्शनल अछि। तापरे एठी अंडा को आमे टिके अल्प काश्मीरी लंका गुंड हळदी गुंड देकी मिसै नै गली भल से। अंडाटा आमे भाजीबा ना एमती अंडा रे मिसै नै गले कोन हबो ना आ पाउडर मसला गडा तेल रे एते पोड़ीबनी, तो अंडा रे भल कलर पळे आसीबो। तो ये से माने 1 पट रे ही आमे करिबा, प्रेशर कुकर रे ही सब किछि करिबा। तो सेठी मु भाजी नहीं गली। तापरे जहाँ आउ टिके तेल थिला 1 टेबल स्पून हबो तेल थिला, मु सेथरे आउ टिके घियो दे देकी गोटा गरम मसला जहाँ भी मु स्टार्टिंग रे देखैथिली तेजपत्र सह आउ टिके साही जीरा सब को ऐड कर देली। सिरा फुटी गला परे हमरो पियाज जो स्लाइस करिक रखिथिली छोट छोट काटिकी रखिथिली तो पियाज को ऐड कर देली। पियाज को एठी हमें जेमती मसला कसिले पूरा भल से गोल्डन ब्राउन करंती सेमती करिवार नहीं। टिके हल्का पियाजटा पिंक हे आसिले से स्टेज रे ही मु पकई देबी अदा रसुण बटा, जहा द्वारा कि पियाजटा मिसिबनी तो पियाजटा भल रहिबो, गोटा गोटा रहिबो, खाइबा पई भल लागिबो। तो एठी अदा रसुण बटा पकई सरला परे ताकू टिके मिसई देकी स्वाद अनुसार लूण दे देली। तापरे लंका गुंड टिके अल्प दे दोउची, तो क्वांटिटी हिसाब रे आपण देखिकी देबे। तापरे हळदी गुंड दे देली कलर पई। सब मसला को मिसिबा पई टिके अल्प पानी देकी ताकू भल से मिसेईकी ताकू माने 4 रु 5 मिनिट पर्यंत भल से मसला को पूरा कसीबा। देखंतु मसलार कलर भी चेंज हे आसलानी। तापरे एठी मु दे देली 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर आ 1 टीस्पून मीट मसला। मीट मसला देले तार फ्लेवरटा आउरी भल से आसीबो। तो ये आपड़ सब किछि बनै सारा पर मसला जो पूरा परफेक्टली कषि हो तापर मुझे देदेली 2 टेबल स्पून दही। आउ एथिरे मु टमाटो यूज करिनी, तो दही ही यूज करेंगे फ्लेवर भल आसीबो। तो ये मु दही को भल भाव में कंटिन्यूअसली मिसेबी कहीं दहीटा ना फाटी जीवो। तो ये दही सहित मसला भी भल से कषि हो गलानी। आ दही पकई सारा पर जो कषि हो जाए तेलटा पूरा फटकिना ऊपर को पड़े आसे। आठी मु आलू पकई देइथली, जो आलू स्टार्टिंग रे मु काटिकी रखी प्लेट रे, तो से आलूटा पकई देइथली तो विजुअलटा माने वीडियोटा ऑन ही नथला, तो सेथिपई नाही मिस हो जाइछि। तापरे मु जो थरे चाउल मापिकी नैथली सेटा 300 ग्राम थिला ना गोटे मिल्क मेड डबाटे, तो सेथिरे मु 2 माने चाउलर 2 गुण पानी दे देली। तापरे कंचा लंका 2टा को मझिरो फाड़ करके दे देली, फ्लेवर भल आसीबो। तो मु सेथि लगी स्टार्टिंग रे अल्प टिके चिली पाउडर ऐड करथिली, जहा द्वारा कि राग हबनी बेसी कहीं कंचा लंका भी ऐड करबी ना। तो ये ऊपर टिके बिरयानी मसला भी ऐड कर देली, फ्लेवर बढ़िया आसीबो। तापरे चाउल जो भिजेकी रखिथिली ताको दे देली, अंडा दे देली। तापरे ऊपर किछि कटा धनिया पत्र देकी बस आउ किछि करिबार नै, ताको हम लीड लगेकी छाड़ी देबा, गोटे हुइसिल दबो। तो गोटे हुइसिल देला पर रेडी हो जिवो हमर एग पुलाव पूरा टेस्टी टेस्टी। आउ आ सहित तो आउ साइड रे आपण कोन बनेबे कचुम्बर न हले सलाड टाइप रो किछि ही बनेबे। तो आ सहित तो आउ किछि करी आइटम तो खाई होबनी ना पुलाव सहित। तो मो एग पुलाव ता सहित काकुड़ी और पियाज को नेकी गोटे सलाड बनैथिली। एठी देखंतु हमर राइसटा केते पूरा परफेक्ट बनीची, माने कुक हेची भल से आउ माने
बेसी कुक हेनी परफेक्टली कुक हेइछि और पूरा गोटा गोटा ही हेइछि आ पुलावटा टिके सॉफ्ट हेले ही खाइबा को भलो लागे किंतु खाइला बेले माने आउ किछि साइड रे दरकार ही हबनी एते सॉफ्ट अछि। तो रेसिपीटी केमती लगिला निश्चय कमेंट रे जणेबे। तो रहिली पुणी आसीबे आ गोटे नुआ रेसिपी सहित। नमस्कार, जय जगन्नाथ।